अज आप चले कंप्यूटर की मार्केट है कंपनी कंपनी या अपने वीर का बनाना है कंप्यूटर। तो चलो फिर चलते हैं। पहुँच गए हैं मार्केट तो हम अंदर जाके देखते हैं, पुछते हैं की हिसाब किताब है। किधे को जाना होना चलो ग्लोबल वाले को चल दें है ना। चलो ना चलो RGB कैबिनेट RGB लाने कर लोगे RGB ला ली केड़ा मॉडल है मार्केट तो घूम के आप वापस आ गए तो 4-5 दुकानों तो आप मतलब कि सलाह ली उन्होंने तो कोटेशन आप बनवा लिया आ गई। तो i5 9th जनरेशन बारे मतलब कि उन्होंने आप पुछ लिया कि किन्ने तक मशीन अपनी बन सकती है। तो मैं तुहानूं दसदा नाल दी नाल i5 9th जनरेशन का उन्हें दसिया कि 20,000 का है पैना प्रोसैसर तो ग्राफिक कार्ड जोड़ा वो 2 GB का होगा तो वह पैना आपू 3,000 का तो 16 GB रैम पैनी आपू 6200 रुपये की तो SSD 250 GB की जी है वो भी नाल पाऊगी तो वह पैनी आपू 3100 रुपये की। 2 TB तोशीबा वो पैनी आपू 4400 की। तो जी कैबिनेट है वो होगी M-Tech RGB मतलब कि जिस तरह मतलब कि लाइटिंग वाली होती है ना, लाइटिंग चलती है जिस तरह की गेमिंग PC होंगे वो कैबिनेट है। उदा तो काफ़ी होंदियां उहदे विच जिहड़ी उन्हें सानूं दसी वो होगी 2500 रुपये की। तो जी मोनीटर है डिस्पले वो HP IPS 22 इंच का नियर अबाउट हैगी है 10,000 तो 11,000 के विच मतलब कि ये सानूं उन्हें खर्चा दसिया। तो बाकी आप सलाह लै ली 4-5 दुकानों तो बाकी देखते हैं जिदा सानूं चंगा लगा तो आप वो फिर मशीन आप तैयार करवा लाँगे। ये मशीन आप बनवानी i5 9th जनरेशन। बाकी तुसीं कमेंट करके जरूर दस्यो कि i5 9th जनरेशन किदां दा रहूगा एडिटिंग वास्ते, वीडियो एडिटिंग या फोटो एडिटिंग वास्ते। फिर आप मिलते हैं अगली वीडियो। जो वीडियो वधिया लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करो। तो जिन्होंने चैनल को सबसक्राइब नहीं किया वो चैनल को जरूर सबसक्राइब कर लें। फिर आप मिलेंगे
ਅਗਲੇ ਵਲੌਗ 'ਚ। ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।